तो गाइस ये देखिए, ये जो बाइक है ये स्टैंडर्ड 350 है और ये बाइक स्टार्ट है। और ये देखिए इसके जो फिल्टर बॉक्स है उसमें से वाइट वाइट एक स्मोक आ रहा है, यानी कि धुआं आ रहा है। वो धुआं नहीं है, ये क्या है, एक तरीके की भाप है, ऑयल की भाप, जो कि इंजन के अंदर से आ रही है। और ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब आपकी जो पिस्टन रिंग है बाइक के वो चिपक जाते हैं, जो कंप्रेशन रिंग होते हैं वो चिपक जाते हैं, तब ये धुआं देखने को मिलता है। और ये 2018 मॉडल बुलेट है और इसमें बड़ी जल्दी ये धुआं देखने को मिला है। तो इसका क्या है, सिलेंडर खुलेगा और ये देखिए इसमें हम थोड़ी एक्सीलरेटर ज़्यादा देंगे तो धुआं ज़्यादा आएगा ये। और इंजन का साउंड भी आप सुन रहे होंगे, देखिए कैसा आ रहा है। तो ऐसा कोई पीस ऐसा आ जाता है जिसमें ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि अभी ये बाइकें ज़्यादा चली भी नहीं है, करीब 7300 किलोमीटर के करीब ओरिजिनल चली है। तो किसी किसी बाइक में प्रॉब्लम आ सकती है ये।